نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد زندگی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کا نام ہے life is about going through stations and going towards stations what a lot of people do not understand is that there are some dynamics of every station right now where you stand as a person And even where I stand as a person, بہت سے لوگ اس چیز سے ناواقف ہیں اور اس کی ہماری تعلیم کے اندر ہماری زندگی کے اندر اس میکنزم کو سکھایا نہیں جاتا کہ اگر انسان نے اپنی زندگی میں جہاں پر بھی ہوا ہے جس ایج میں بھی ہے جن حالات میں بھی ہے اس اسٹیشن کے اندر دیٹ کوڈ بی 10 ٹو 14 14 ٹو 18 18 ٹو 22 چار سال کا ہو پانچ سال کا ہو یا کچھ اسٹیشنز لمبے بھی ہو جاتے ہیں جیسے یوسف علیہ السلام کی جو قید ہے that was a very long station for him اللہ تعالیٰ نے انسان کو جس بھی جگہ کے اوپر رکھا ہے اس کے اندر بہت سے پزلز ہیں جو آپ نے سالو کرنے ہیں بہت سے ڈائنامکس ہیں جس کو آپ نے ڈسکور کرنا ہے اور بہت سے یونیورسل کازمالوجیکل پیٹرنز ہیں جس کو آپ نے اسٹڈی کرنا ہے اور بہت سے تھریٹکس ہیں جس کو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اس فیلڈ سے ریلیٹڈ اور اس رول سے ریلیٹڈ اس کی سکل ڈائنامکس کیا ہیں اکثر لوگ سنجیدہ ہی نہیں ہوتے اپنی زندگی میں کہ میں نے اس اسٹیشن کو ایگزاسٹ کیسے کرنا ہے اور اپنے آپ کو ایگزرٹ کیسے کرنا ہے جس کی وجہ سے زندگی مقام تک پہنچنے کا نام ہوتی ہے مگر پہنچتے پہنچتے ریسورس ایلوکیشن ریسورس انالیسس اپنا انالیسس ویلیو اسٹینڈرڈائزیشن چیزوں کو سمجھنا سپر نیچرل ایگزرشن ما فوق الفطرت ما تحت الفطرت نیچرل مسل ایگزرٹ کرنے کے اندر جو ٹائم اور پلیس زمان اور مکان کی جو خصوصیات ہیں جو ڈائنامکس ہیں اس میں اکثر لوگ اپنا دماغ بلڈ نہیں کر رہے ہوتے جس کی وجہ سے دا بیسک تھنگ دے لیک از کریٹیوٹی انوویشن کیونکہ اگر آپ کا فوکس صرف تھریٹکس کے اوپر ہی ہے یاد رکھیے گا آپ کچھ آئیڈیا جنریشن جو ہوتی ہے نا وہ صرف کتابیں پڑھنے سے نہیں آتی اگر یہ صرف کتابوں کا ہی نام ہوتا تو بڑے بڑے لوگ جو اس دنیا میں نہیں پڑھ سکے وہ بڑی بڑی چیزیں نہ بنا سکتے یاد رکھیں اللہ نے آپ کو جس جگہ پر بھی رکھا ہوا ہے دس از یور ایج رائٹ ناؤ اس کے اندر ڈیفینیٹلی جو یہ چار سال کا بیچلرز ہے آپ کا اگر اس کے اندر آپ نے دو کی جگہ دس آنکھیں نہیں رکھی اور ایک کی جگہ پچاس برینز نہیں آپ کے ہوئے اف یو ڈو ناٹ ہیو اے لاٹ آف مائنڈز رائٹ ناؤ اور وہ اپنی زندگی کے اکیڈیمک نان اکیڈیمک فزیکل اسپرچل نیچرل سپر نیچرل اور اپنی فیلڈ سے ریلیٹڈ ایسپیکٹس کے اوپر پچاس آنکھوں سے نظر نہیں رکھیں گے صحیح طریقے سے ٹائم مینجمنٹ نہیں کریں گے اور صحیح طریقے سے سکل انہینسمنٹ پہ نظر نہیں رکھیں گے آپ یاد رکھیے گا آپ کو فیلڈ کے لیوریجز اور لوپ ہولز نہیں ملیں گے کبھی بھی اس لیے اکثر لوگ گریجویٹ ہونے کے بعد ایک ڈیفائنڈ زندگی ہی گزارتے ہیں کریٹیویٹی انوویشن ایکسپیریمنٹیشن ان میں اس لیے نہیں آ پاتی کیونکہ ان کی سیلف مینجمنٹ اپنی نفسیات کی اپنی سائیکالوجی کی اتنی ویک ہوتی ہے کیونکہ ٹو کریٹ سم تھنگ اینڈ ٹو بلڈ سم تھنگ and to have an idea regarding any field of life whether you're in medicine or whether you're in engineering uske liye ek element himmat ka chahiye ek element management ka chahiye aur ek element apni field ke andar un vacuums ka chahiye jahan aapko pata chal jayega ki mere se pichlon ne ye cheez miss out ki hui hai magar jis insaan ka mind جس انسان کا مائنڈ اس ٹائم پر ایک ہی ڈائریکشن کے اندر چل رہا ہے اور جی پی اے اور گریڈز کے علاوہ اس کی زندگی میں اور کوئی چیز ہی نہیں ہے یا ایک انسان کی نظر میں صرف کلاس بنک کرنے کا مائنڈ سیٹ ہے کالج کے رولز توڑنے کا بھی مائنڈ سیٹ ہے اکیڈیمکس اور ایجوکیشن کے ڈائنامکس کو اٹھا کے پھینکنے کا مائنڈ سیٹ ہے دوستی یاری ہی سب کچھ ہے یا گھر گرستی ہی سب کچھ ہے جتنا آپ اپنے مائنڈ سیٹ کو لمٹ کریں گے اور جتنا ڈائیورس بھی ہوں گے آپ اس کائنات کے اور یہ کائنات جو ابھی آپ کے ساتھ ہے
द कॉस्मोलॉजी अराउंड यू इन योर लाइफ, अगर आपने स्टेशन के अंदर हर रोल के अंदर अपने आप को एग्जर्ट सही नहीं किया और मेंटली मसल एग्जॉस्ट सही नहीं किया, याद रखिएगा हर शख्स यहां बैठा हुआ 24 साल का हो जाएगा कुछ अरसे के अंदर. ही इज गोइंग टू क्रॉस दिस स्टेशन एंड ही इज गोइंग टू रीच अ पॉइंट. मगर हर इंसान वो रिसोर्सेज डेवलप करके नहीं आएगा. क्यों? बिकॉज ही वॉज वेस्टिंग टाइम and he was not concentrating on every micro level of the universe that God created around him. He was not paying attention on the activities and curriculums and extracurricular going on in the university. और वो अपने घर के अंदर भी और रोडों के ऊपर भी, कॉलेज से बाहर भी, कॉलेज के अंदर भी, उसका दिमाग नहीं खुला हुआ था कि लोग क्या होते हैं, अल्लाह क्या होता है, फील्ड क्या होती है, फील्ड के डायनामिक्स क्या होते हैं, मैं क्या हूं, मेरी नफ्सियात क्या है, लोगों की नफ्सियात क्या है, मटेरियल की नफ्सियात क्या है, ये इंजन क्या होता है, ये लाइनर क्या होता है, ये पिस्टन क्या होता है, ये कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, ये कंबशन क्या होती है, ये कैमशाफ्ट क्या होता है, ये क्रैंकशाफ्ट क्या होती है, ये मेन बिगिन क्या होते हैं. इफ यू डू नॉट नो ऑल दिस स्टफ, ये लेथ मशीन क्या होती है, ये कैसे चलती है, ये किस तरीके से 75 मिलीमीटर, 0.75, 0.5, ये होता क्या है, फिर इसके अंदर किस किस ने क्या क्या नहीं किया माजी के अंदर. और आपको जब फील्ड में आपका सर, दिमाग, रूह सब कुछ लगा हुआ होगा, आप याद रखें ये कायनात आपको रिस्पॉन्स करेगी, आपका फील्ड आपको रिस्पॉन्स करेगा. एंड यू विल फाइंड कि यहां पर ये काम नहीं किया गया. अगर जिंदगी के अंदर इस कायनात का सबसे बड़ा हुसन ही यही है कि अगर सारा ही सब कुछ एक ही वक्त में कर लिया जाता तो इस दुनिया में आगे आने वालों का कोई मकसद ही नहीं होता. There wouldn't have been anything more to life. But the reason why we have more to life is because the beauty of this universe, इस कायनात का एक सबसे खूबसूरत हुसन यह है कि यह आपको इन्वाइट करती है कि आप अपना कॉन्ट्रीब्यूशन करें उसके अंदर, आप अपने 50 सेंट चिप इन करें उसके अंदर. मगर जब दिमाग सिर्फ ब्लाइंड फॉलोअर ही हुआ, किताबों का रट्टा और एग्जामिनेशन को पास करके जीपीए लेने ही हुआ, और वो पूरी इर्द गिर्द की लोगों की नीड के ऊपर नहीं देख रहा, अपने दौरे हाजिर के हालात के ऊपर उसकी नजर नहीं है, लोगों की डिमांड सप्लाई चेन के ऊपर उसकी नजर नहीं है, अपने फील्ड की मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या केमिकल जो भी फील्ड है उसकी फील्ड के अंदर, उसके उसकी रूह के अंदर से निचोड़ के वो चीजें नहीं निकाल के लाया हुआ, और वो सुबह शाम सबसे बड़ा एलिमेंट अपनी फील्ड में तफक्कुर नहीं करता, कॉन्टेम्पलेशन नहीं करता, मगर जिंदगी इज ऑल अबाउट पार्टीज एंड फन एंड शुगर एंड हेयर एंड देयर एंड ब्ला. तो याद रखिएगा स्टेशन तो सबके क्रॉस हो जाने हैं, ऑल ऑफ यू आर गोइंग टू क्रॉस 4 years, मगर उसके बाद जो माइंड होगा ना चीज बनाने वाला, जो माइंड होगा ना वैक्यूम्स ढूंढने वाला, जो माइंड होगा ना लूपहोल्स ढूंढने वाला, जो माइंड होगा कम रिसोर्स में बड़ा कुछ निकालने वाला, जो माइंड होगा ना जो अपने उस्तादों से वो कुछ निकाल लेगा जो 4 साल की किताबों में नहीं होता, मगर वो माइंड होगा ना जो कम से कम मिनिमम लिमिटेशन के अंदर बड़ी से बड़ी लिमिटेशन में उससे बड़ी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेगा, वो माइंड काम ही नहीं करेगा. दैट इज द रीजन कुछ ही होंगे जो आगे जाके वो बनेंगे जो एवरेज से ऊपर होगा. यू नो व्हाई? बिकॉज ही फर्स्ट ऑफ ऑल एक पार्ट उसकी शख्सियत का ऐसा था जिसमें रिस्क टेकिंग, जिसके अंदर फियर मैनेजमेंट, जिसमें सेल्फ मैनेजमेंट, ऑब्स्ट्रक्शन मैनेजमेंट, क्राइसिस मैनेजमेंट, सेल्फ मैनेजमेंट, गॉड मैनेजमेंट, पीपल मैनेजमेंट, रिसोर्स मैनेजमेंट आउट क्लासली. ही हैड अ गुड टीचर एंड ही ऑल्सो वर्क ऑन हिज नफ्सियात. सबसे अच्छा आइडिया इज कॉन्स्टिट्यूटेड विद टू थिंग्स. 50% आपका नफ्स है, आपका माइंडसेट है, परसेप्शनल एनालिसिस है, इमोशनल कोशेंट है, साइकोलॉजी है इंसान की. इंसान की साइकोलॉजी सही नहीं है, आप उसके सामने 1000 ऑप्शन रख लें नहीं कुछ बना सकता. एंड 50% इज कॉन्स्टिट्यूटेड विद योर फील्ड इन विच यू आर. जिस फील्ड के साथ आपका ताल्लुक है उसमें आपने उस स्टेशन के बीच में जहां तालीम हासिल करने का वक्त था उसमें आपने क्या क्या एनहेंस किया अपने अंदर, अपनी फील्ड के लोगों की सीरत कितनी पढ़ी, अपनी फील्ड से रिलेटेड लोगों के फेलियर्स कितने स्टडी किए, अपने फील्ड से रिलेटेड लोगों के एप्लीकेशन मॉडल कितने स्टडी किए, अपनी फील्ड से रिलेटेड लोगों की मेहनतें कितनी स्टडी की, उनकी लिमिटेशंस कितनी स्टडी की, फील्ड कितनी स्टडी की, कॉन्टेम्पलेशन बुक से हटके यूनिवर्सल कॉन्टेम्पलेशन कितना ज्यादा है,
जब तक ये दोनों एलिमेंट पर्सनल नफ्सियात, जाती साइकोलॉजी का और फील्ड की साइकोलॉजी के पर अगर आपके दिमाग 50 जहनों के साथ नहीं सोच रहे, आप सोच ही नहीं सकते, आप कुछ ही नहीं बना सकेंगे। मगर इफ यू आर इन्वॉल्व इन योर फील्ड और ये जुनून की हद तक चढ़ाओ आपको कि मैंने कुछ करना है, मैंने कुछ बनाना है, उसकी नजर 50-50 एंगल्स के ऊपर होगी। किताबें, उस्ताद, फील्ड, एक्सपेरिमेंट के अलावा उसकी जिंदगी में कोई फजूलियात नहीं होगी। कोई ऐसा शख्स नहीं होगा जिसके अंदर प्रोडक्टिविटी, एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस नाम के एलिमेंट्स ही नहीं है, उसका काम ही नहीं है उसके साथ उठना बैठना। फजूल चीजों और फजूल लोगों के साथ उसका इंटरेक्ट होने का कोई तुक ही नहीं बनती। ये लोग कुछ बनाते हैं जिंदगी के अंदर, क्योंकि अपनी फील्ड में कामयाब होने के लिए जहां आपकी सेल्फ मैनेजमेंट जरूरी है, वहां लोगों की सियासत भी तो आपको आनी चाहिए। मन बदा भी सियासत ही नफ्स ही फकत अदरक सियासत नास। हाउ विल यू मेक अ गुड टीम? हाउ विल यू इन्वॉल्व ऑल द टॉप इंजीनियर्स ऑफ द कंट्री? आप कैसे पूरी कायनात को कन्विंस करेंगे अपने आइडिया को सेल करने के लिए? आप कैसे लोगों को कायल करेंगे आपके साथ टीम अप करने के लिए? आप कैसे लोगों को कायल करेंगे कि वो आपके साथ जलन हो जाएं? आप कैसे लोगों को अपने नीचे लगा के काम कर सकते हैं अगर वो आपकी कद में बड़े होंगे? आप कैसे अपनी लीडरशिप मनवाएंगे अगले को कि हमने ये प्रोजेक्ट करना है? ये इन्हीं 3 दिनों के अंदर पता चल जाएगा कि बंदे की हैसियत और औकात क्या है। इन 3 दिनों में ही पता चल जाएगा कि आप इतने बड़े कराची के रिसोर्स को किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। औकात, इंसान कहते हैं ना, लुक इन टू योर सेल्फ टू फाइंड योर ओन एरर्स। इन्हीं 3 दिनों में आपको हैसियत पता चल जाएगी कि आप कितने फील्ड में चीते हैं, आप कितने फील्ड के अंदर कुछ खड़ा कर सकते हैं। और सबसे मुश्किल तरीन जुमला अपने आप से यही कहना है, आई एम रॉन्ग, प्रोबेबली आई एम रॉन्ग, हो सकता है मैं गलत हूं। तो कुछ लोगों ने यहां पर ना बड़े बड़े बुकवर्म्स बैठे होंगे, किताबें चाटी हुई होंगी। तो किताबें चाटने से कुछ बनाना होता ना, तो ये सारे जितने भी दुनिया के अंदर आज बड़ी बड़ी चीजें बना के बैठे हैं, ये एल्गोरिथम जितने भी चल रहे हैं, ये सारे से पढ़े लिखे नहीं थे। इनकी शख्सियत भी थी, किरदार भी था, कैरेक्टर भी था, पर्सनैलिटी भी थी, सोच भी थी, अपने नफ्स की सियासतों को जानने वाला माइंडसेट भी था, उसको टॉपल करने वाली जो एलिमेंट्स थी उसको हैंडल करने वाला भी था। सो देयर इज अ पार्ट ऑफ यू बेटा जिसके अंदर सेल्फ मैनेजमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए आपकी। यू हैव टू बी अ वेरी पॉजिटिव ह्यूमन बींग। अ ग्रेट आइडिया कम्स फ्रॉम अ ग्रेट माइंड एंड अ ग्रेट माइंड हैज टू बी वेरी ऑप्टिमिस्टिक एंड वेरी पॉजिटिव व्हेन इट कम्स टू क्रिएटिंग समथिंग इन दिस वर्ल्ड। नेगेटिव साइकोलॉजी, पेसिमिज्म, मनफी सोच, मैं अगले को गिरा दूं, मैं जिग जैगिंग कर लूं, मैं उसका हक मार लूं, इसके साथ आप कभी कुछ नहीं बना सकते। ये कायनात आपको रिस्पॉन्स नहीं करेगी जब आप बर्बाद करने जाएंगे लोगों को। आप अच्छाई के लिए निकले, आप पॉजिटिविटी के लिए निकले। मैंने भी अपने इदारे में पब्लिक स्पीकिंग का एक कोर्स कराया। एक लड़का DHA सुफा में ही पढ़ रहा है, नाम नहीं मैं बताऊंगा उसका, और आज अल्लाह ने उसको मशहूर करना था तो मैं यहीं से कर देता हूं। तो वो मुझसे पब्लिक स्पीकिंग सीखने आया, तो मैंने उससे पूछा, मुझे पता चल गया ये एक मदरसे के मस्जिद के मदरसे के इमाम और हेड का बेटा है, एंड ही इज राइट नाउ अ पार्ट ऑफ सुफा यूनिवर्सिटी। मैंने उससे पूछा, बेटा इंजीनियरिंग कैसे ले ली तूने? व्हाई डिड यू गो फॉर दिस? मतलब हेलो, मस्जिद मसीद संभालना था, मदरसे संभालिए कहां से था? तो उसने अपनी कहानी सुनाई कि मेरे दादा जो थे वो पैरालाइज हुए, तो वो अपनी पेन बता नहीं सकते थे। वो कहते हैं मैं एक ऐसा आला बनाना चाहता हूं जिससे पैरालाइज लोग जो हैं कम्युनिकेट करें लोगों के साथ। दैट इज द रीजन दैट चैप इज इन योर यूनिवर्सिटी। और ऐसे साइंसदान को भी डिस्कवर नहीं किया गया, मैं आज उसको ओपन आउट करता हूं यहां पर। मगर आप देखें कितनी अच्छी सोच है, कितनी पॉजिटिव सोच है। मनफी सोच के साथ अगर आप चाबी भी बनाएंगे ना तो कोई ताला नहीं खुलना। पॉजिटिव सोच के साथ आप हाथ रखें, वो सोना बन जाएगी चीज उस टाइम पर, क्योंकि द गॉड विल रिस्पॉन्ड बैक टू यू। अल्लाह आपको रिस्पॉन्स करेगा, लोग आपको रिस्पॉन्स करेंगे, आपका नफ्स अंदर से डबल पावर से आपको रिस्पॉन्स करेगा। मगर जब शख्सियत के अंदर बैठा हुआ है तकब्बुर, जब शख्सियत के अंदर इंसान की नफ्सियात में वो हसद, बुगस, कीना, लोगों को डाउन करना, लोगों को जलील करना, उनके हक मारना, अपना नाम बनाना, शोहरत और फेम का भूखा होना, लगे रहे सारी जिंदगी कुछ नहीं पैदा होगा। मगर जब आपके अंदर सच्चाई है, ऑनेस्टी है, सिंसेरिटी है, अपने उस्तादों की कदर है, अपने फील्ड में अपने कुलीग्स की कोई हैसियत है आपके माइंड में, इंसान को आप इंसान समझते हैं, उनकी तकलीफों के लिए, उनकी तकलीफ खत्म करने के लिए आपके अंदर एक इंजीनियरिंग करने का जज्बा है, आप देखें आप उंगली रखेंगे वो मशीन ना चले ये हो नहीं सकता। उसके बाद आपसे आइडिया क्रिएशन हो ये हो नहीं सकता। मगर एक और मेरी एक और बड़ी तजवीज आपको ये है,
कुछ लोग ये समझते हैं चाहे अपनी फील्ड में हो नहीं भी हो, सारा काम आसमान से जिब्रील ने आके करना है अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो वो पढ़ लिख के समझ रहे होते हैं सारी मशीनें आसमानों से चलनी है, सारे प्रोजेक्ट्स आसमानों से चलते हैं। इसलिए आप देखें पूरी कौम सुपर नेचुरल रिलायंस के नाम के ऊपर काम ही नहीं कर रही, और एक पूरी है जो इतनी नेचुरल मसल एक्सर्शन में लगी हुई है, वो इतना ज्यादा थ्रेटिक्स है कि रूहानियत और स्पिरिचुअलिटी और अल्लाह की मदद उसके माइंड में नहीं है। ही सो इनटू द मैथमेटिक्स एंड एल्गोरिथम्स, वो समझता है जीत सिर्फ प्लस माइनस का नाम ही है। अल्लाह से इन कुरान फैज आजम था फतवक्कल अल्लाह, आधा काम नेचुरल मसल एग्जर्ट करना है। नेचुरल मसल एग्जर्ट करने में सियासत भी है, स्किल भी है, एजुकेशन भी है, और उसके अंदर डिप्लोमेसी भी है, और उसके अंदर लोगों को जानना भी है, उसके अंदर मसल एग्जर्ट करना भी है, फिजिकल मसल एग्जर्ट करना भी है, रूहानी मसल एग्जर्ट करना भी है, और फील्ड के लोहे के साथ अपने आप को लोहा बनाना भी है। बट हैफ ऑफ दिस अल्लाह से फतवक्कल अल्लाह, सारा प्रोजेक्ट करने के बाद, सारी रिसोर्सेस एग्जर्ट करने के बाद, सारी हिस्सी रिसोर्सेस एग्जर्ट करने के बाद, सारा माइंड एग्जर्ट करने के बाद, 18-18 घंटे फील्ड में धूल मिट्टी चाटने के बाद क्या करना है? रात को फिर बैठ के ये नहीं करना कि ये चलेगा नहीं चलेगा। देन रिमेंबर योर अल्लाह सुभान व तआला, फतवक्कल अल्लाह, डू द स्पिरिचुअल पार्ट एज वेल, अस्कार करें, याद करें, मदद मांगे, आप देखें उसमें बरकत ना हो, यह हो नहीं सकता। जो अल्लाह को माइनस करके कुछ बनाना चाहता है, देख लें उनको हजार साल लग गए यहां तक पहुंचने में। बहुत से लोग इंप्रेस हो रहे होंगे कि इन्होंने आसमानों में टेस्ला भेज दी है, तो ये कोई बहुत बड़े माशाल्लाह से फील्ड का बड़ा काम कर लिया इन्होंने। हमने 3 कॉन्टिनेंट्स, 3 शहर नहीं, 3 मुल्क नहीं, 3 कॉन्टिनेंट्स, और उस टाइम पर नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया डिस्कवर्ड नहीं था, हमने 3 कॉन्टिनेंट्स मैनेज किए बगैर कैपिटलिस्टिक रिबा के। मगर वो बीच में तारीख काट दी गई कि ये तो 800-900 साल बाद पहुंचे हैं यहां पर, हमने तो 70 सालों के अंदर अपना लोहा मनवा लिया था दुनिया के अंदर। क्यों? क्योंकि हमारी स्पिरिचुअलिटी और रूहानियत और सेल्फ मैनेजमेंट, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन और लीडरशिप स्किल्स भी पीक पर थे। सिंसेरिटी थी, कमिटमेंट थी, मेथोडोलॉजी थी, डंगरपना नहीं था, मेरे नफ्स को चला मैं यूं कर दूं, अमीर और टीम के हेड की कोई हैसियत ही नहीं होती, फील्ड में लोगों ने काम किया इसकी कोई हैसियत ही नहीं होती, मैं बगैर कुछ पढ़े, बगैर ग्राइंड हुए, बगैर मेहनत किए वैसे ही फील्ड में आइंस्टाइन बन जाऊंगा, ये बदतमीजियां नहीं थी, इनडिसिप्लिन नहीं था, तमीज भी थी, डिसिप्लिन भी था, पढ़ाई भी थी, मेहनत भी थी, उस्ताद भी था, शागिर्दी भी थी, और साथ में तवक्कुल भी था, अल्लाह भी साथ था। इसलिए 60-70-80 सालों के अंदर 5-5 हजार सालों की सिविलाइजेशंस जो थी उनके एकेडेमिक्स हमारी एकेडेमिया के आगे मोहताज हो गए। और यू सी द, वो तो और बात है, हमारा लास्ट रेफरेंस जो है वो बो अली सीना का हम दे देते हैं, आज हमसे कोई बात भी करता तो ठीक है, बेइज्जती तो है इसके अंदर जब वो पूछते हैं भाजन आपका लास्ट रेफरेंस ही 600 साल पुराना है, तो उन्हें तो तुसी कुछ देता ही नहीं है, यू हैवंट डिलीवर्ड एनीथिंग। तो हम आज भी, मैं पढ़ रहा था मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी MIT, लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, और कुछ हद तक ऑक्सफोर्ड की फैकल्टीज ने, 8th सेंचुरी का थियोलॉजियन है जिसने फिलोसफी और इस्लाम की डिस्टिंग्विशमेंट के ऊपर बड़ा कलाम किया, और वो पढ़ा रहे हैं, उसका नाम है अवेरोज लैटिन के अंदर या इंग्लिश में, और इब्ने रुश्द कहते हैं उसको अरबी जुबान के अंदर। ही वाज अ वेरी डिस्टिंग्विश्ड ज्यूरिस्ट। काम तो भाईजान हमने बहुत किया है क्लिनिकल साइकोलॉजी पे, फिलोसफी पे, इंजीनियरिंग पे, मेडिसिन पे, मगर याद रखना जो आप पॉइंट बता रहा हूं ना, ये तुम्हारी तारीख है। जब तुमने अपना माइंडसेट अपनी फील्ड में एक मकाम तक पहुंचना, बहुत मुश्किल होता है, पूरी दुनिया आ जाएगी तुम्हें उस मकाम तक रोकने के लिए, सारी कॉस्मोलॉजी आ जाएगी कि ये काम नहीं होगा। लोग समझते हैं द ओरिजिनल डिफॉल्ट ऑफ एवरी एग्जिस्टेंस के ये हो जाएगा, हमें बचाना है, नहीं, द ओरिजिनल डिफॉल्ट वैल्यू ऑफ एवरी एक्सपेरिमेंट के ये होगा ही नहीं, मैंने करना है इसको, इफ यू थिंक ये हो जाएगा ये नहीं होगा। सो द ओरिजिनल डिफॉल्ट वैल्यू इज नथिंग वर्क्स फॉर यू, यू हैव टू कंपेल इट, कन्विंस इट, हार्नेस इट कि इसे मैंने करना है, उसके बाद पहुंच ही नहीं पाते। कितने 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 अटेम्प्ट्स अपने ओरिजिन में ही मर जाते हैं, मगर वो एक्सपेरिमेंट की शक्ल नहीं, वो साइनोप्सिस की शक्ल में भी सामने नहीं आया पाता। कितनी जिंदगी, कितने माइंडसेट वैसे ही मर जाते हैं कि वो थीसिस की शक्ल नहीं तैयार कर पाता। कितने माइंडसेट्स, कितनी रूहें, कितने जिस्म वही टूट जाएंगे कि वो किसी प्रोफेशनल आर्टिकल की शक्ल इख्तियार करके उसे एंडोर्समेंट मिल जाए 4 PhD की भी।
उसके बाद कितने दम टूट जाते हैं कि वो फिजिकल लेवल के ऊपर इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर का एक सी भी प्रूफ कर सके, फिर कितनी रूहें मिट जाएंगी कि वो जाके उस पर फाइनेंस इकट्ठा कर सके, फिर कितनी रूहें मर जाएंगी कि उसके बाद वो फिर मॉडलिंग करे, फिर रीमॉडलिंग करे, फिर रीमॉडलिंग करे और उसको एनहेंस करके इफेक्टिवनेस एफिशिएंसी की परफॉर्मेंस की पीक पर लेके जाए, इंसान का नफ्स ही जवाब दे देगा। उसके बाद अगर किसी मकाम पर इंसान पहुंच जाए और उस मकाम को पहुंचने के बाद सबसे बड़ी टेंशन क्या है, कुरान की एक आयत, इयशा युज़िकुम व यहदी बिकल्किन जदीद, तू अगर काम सही नहीं करेगा, तू अगर मसल एग्जर्ट सही नहीं करेगा, तू अगर स्पिरिचुअल मसल सही एग्जर्ट नहीं करेगा, तू अगर फिजिकल मसल एक्सर्ट नहीं करेगा, तू वैल्यू स्टैंडर्डाइजेशन सही नहीं करेगा, तू हक को उसकी जगह पर नहीं रखेगा, तू रिटेन नहीं करेगा, रिजिलिएंट नहीं होगा, याती बिखलकिन जदीद, द बेंच विल बी टेकन अवे फ्रॉम यू एंड गॉड विल गिव इट टू समवन एल्स। इसमें अल्लाह काफर और मुस्लिम की तफरीक नहीं करता। आप काम नहीं करेंगे, आपके हाथ से, आपके जमीन के नीचे से ये वैल्यूज निकल जाएंगे। जब पूरी कौम का किबला इश्क आशिकी बना और ताजमहल जैसे मॉन्यूमेंट बन रहे थे मोहब्बतों के, जब पूरी कौम जो है वो शीश महल बनाने में इकोनॉमी में लगा दी बड़ों ने, तो फिर वहां पर तो यूनिवर्सिटियां बननी थी, वहां पर तो थिंकर्स पैदा होने थे, वहां और आपके कदमों में बैठ के मेडिसिन के उसूल लेके गए वो, आपके कदमों में बैठ के सनतकारी के सिल्क इंडस्ट्री के पायनियर्स हम हैं दुनिया के अंदर, सबसे बड़ी इंजीनियरिंग हमने बनाई दुनिया के अंदर। ये जो थ्री कोर्स मील होता है ना, थ्री कोर्स मील के पहले एक एपेटाइजर होता है, फिर एक मेन कोर्स होता है, फिर एक डिजर्ट होता है। अलबत्तानी था जिसने इसे इंट्रोड्यूस कराया था, वो भी हम है। खाना खाने की तमीज भी हमने सिखाई दुनिया को। जो आज आप जाते हैं ना, व्हाट वुड यू लाइक टू हैव सर एज एन एपेटाइजर, ये जो पूछते हैं ना आपसे, हमने तमीज दी, मगर ब्रांडिंग ही इतनी 2 रुपए की हो गई, प्लेजरिज्म भी इतना पीक का हो गया, कॉपी राइटिंग उनकी इतनी अच्छी हो गई, तो लोगों ने हमारे हाथ से सर उठा के गोरों की तरफ तो करना ही था। ये नहीं कहता हूं उनका काम नहीं है, असल हमारे पास है, असल हमारे पास थी, मगर असल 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 बेसिक और रूट्स का एक कायदा होता है कि भाईजान वो आपके हाथ में रहेगी नहीं जब तक आप उसे रिटेन नहीं करेंगे, नेल डाउन नहीं करेंगे, उस पर कंसिस्टेंट कौमें काम नहीं करेंगी। या तकियों के साथ कमरे लगा के रियासतें नहीं बनाई जाती, रियासतें बनाई जाती हैं, माइंड्स लगे होते हैं उसके अंदर, कौमें सोच रही होती हैं बैठ के, इंटेलेक्ट एग्जर्ट हो रहे होते हैं उसके अंदर, तब जाके कहीं बीज में से कुछ उगता है। तो आपके सेल्फ में अगर गुर्दा नहीं है, रिजिलियंस नहीं है, कंसिस्टेंसी नहीं है, आप में सर्टेनिटी नहीं है, परफॉर्मेंस नहीं है, परसेप्शन नहीं है, लगन नहीं है, जुनून की हद तक इज्जत नहीं है, एहतराम नहीं है, लोगों का एहतराम नहीं है, अपना एहतराम नहीं है, और नफ्स के अंदर सिर्फ फिरौन घुसा हुआ है या बनी इसराइल घुसा हुआ है, गुलामियां चढ़ी हुई है, तकब्बुर चढ़ा हुआ है, डेफिनेटली डेफिनेटली आप नहीं सर्वाइव कर सकते। आप इस इंजीनियरिंग की फील्ड को 6 साल भी कंटिन्यू करके दिखा दें, मैं मान जाऊंगा, आपको 10 ऑप्शन आएंगे, आपकी सर्टेनिटी टूट जाएगी। यहां से एमबीए के रेट ऊपर हो जाएंगे, इंजीनियरिंग गई बाढ़ के अंदर। यहां पे इंजीनियर्स को जो ना इनके अलाउंसेस बंद हो जाए, आपको जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट नहीं हो, आपको एक्सपेरिमेंट करने को कुछ ना मिले, आपकी लैब्स खत्म हो जाए, आपने आपका दिल गुर्दा ठक जाने। क्यों? क्योंकि वी आर डूइंग आवर प्रोफेशन, हम अपनी फील्ड को इज्जत नहीं करते, उसका एहतराम नहीं करते, उसका मान नहीं रखते, उसका सम्मान नहीं रखते कि फील्ड की एक हैसियत होती है, एक इज्जत होती है, एक लगन होता है, एक उसका लेवल होता है, एथिक्स होते हैं, हया होती है, शर्म होती है, ये सब होती हैं चीजें उसके साथ। तभी इंसान पुश करता है उसको आगे ले जाने के लिए। जब कोई फाइनेंस नहीं देगा, जब कोई पैसे नहीं देगा, जब कोई लैब्स नहीं देगा, जब कोई अपॉर्चुनिटी नहीं देगा, कैसे खड़े होंगे आप अपनी फील्ड के अंदर, कैसे क्रिएटिविटी लेके आएंगे जब लोग कहेंगे वड्डा आया इतने बड़ा एक्सपेरिमेंट करने वाला वड्डा, दे नेवर गोइंग टू एक्सेप्ट यू। तो बेटा देयर इज अ पार्ट ऑफ यू जिसके लिए बहुत दम चाहिए, नफ्स चाहिए, नफ्स मुतमईना चाहिए, हार्नेस सेल्फ मैनेजमेंट चाहिए, और मैं हर यूनिवर्सिटी को ऑफर कर रहा हूं, इंजीनियरिंग हो, मेडिसिन हो, मैनेजमेंट हो, स्पिरिचुअल मास्टर्स के बगैर बच्चे नहीं परफॉर्म कर सकते। यू हैव टू ब्रिंग अस इन, यू हैव टू टेक अस इन। फिर डाइवर्सिटी, क्रिएटिविटी, ब्लेंडिंग, आप देखें 10-12 साल पहले एक ट्रेंड आया था कि हर इंजीनियर को आईबीए जाके एमबीए करना पड़ता था, इंजीनियरिंग मैनेजमेंट नाम की एक चीज नहीं हुआ करती थी, अब आ गई है फील्ड के अंदर, थी ना जगह। इंजीनियर जब मैनेजर बनेगा तो वो सोचा नहीं था पहले जमानों में किसी ने। डाइवर्सिटी, इंक्लूजन, इनोवेशन, क्रिएटिविटी उस दिल से आती है जिस दिल में स्ट्रेस ना हो, टेंशन ना हो, दुख ना हो, दर्द ना हो, ये सब हो मगर उसको उसे रिलैक्स कराना आता हो,
ये सारी ऑब्स्ट्रक्शंस को साइड में करेंगे बेटा तो तभी कुछ बना सकते हो। यू गॉट थ्री डेज। एक पार्टी इन तीन दिनों को कहेगी यार इसमें कौन सा, एक सर्टिफिकेट ही है ना, एक मेडल ही मिलना, इसमें क्या हो जाएगा। ये तीन दिन क्या, एक तीर चलाने के अंदर इंसान कायनात की कॉस्मोलॉजी के वैल्यूज और पैटर्न समझ जाता है। इफ यू मास्टर ऑल दिस इन टू इयर्स, इन फोर इयर्स, लर्न टू मास्टर पीपल, लोगों को सीखना शुरू करें, अपने आप को सीखना शुरू करें, फील्ड की एक एक चीज के ऊपर सुबह शाम दिमाग लगा दें और अल्लाह को समझना शुरू करें। ये चारों चीजों की कॉम्पोजिशन के साथ ना आप कोई बड़ी चीज बने ना, और अपने दिल को मजबूत करें, देखें फिर फील्ड में आप ही खड़े होंगे, कोई और खड़ा नहीं होगा। और जब एक आदमी के बजाय, लास्ट लाइन, एक आदमी के बजाय एक बड़ी जमात, एक ऑर्गेनाइजेशन मिलकर इतनी बड़ी रेक्टिफिकेशन देती है ना, इतना बड़ा रिडेम्पशन करती है, इतनी बड़ी सलाह करती है, तो पता क्या होता है, इसकी मिसाल है यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम। अल्लाह का एक डिफाइंड यूनिवर्सल लॉ है कि जब वो अजाब देने के लिए किसी को, चाहे फाइनेंशियल अजाब हो, इकोनॉमिकल अजाब हो, या पत्थर हो आसमान से, जब अल्लाह फैसला सुना देता है ना तो वो वापस नहीं लेता। उसका डिफाइंड लॉ है, उसकी डिफाइंड सुन्नत है। लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम से अजाब टला क्यों, उस पूरी कौम ने रेक्टिफाई कर दिया। इतना बड़ा परफॉर्मेंस, एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस का दर्स है उसके अंदर कि अगर एक हाथ करेगा तो ठीक है, सुफा का नाम बड़ा हो जाएगा और दूसरी यूनिवर्सिटियों का भी नाम। अगर मिन हैसुल कौम, ऑल ऑफ यू इंजीनियर्स एंड फ्यूचर इंजीनियर्स ऑफ पाकिस्तान, अगर आप मिलकर एक ऐसा ज्वाइंट बनाए और आप अपने अंदर से कलेक्टिवली माइनस कर दें कंटेमिनेशन को और उस पोल्यूशन को, आपको मैं बता रहा हूं आप सोच नहीं सकते, आसमानों से मनोसलवा आपकी फील्ड में ना उतरे। मैं अपनी फील्ड छोड़ने के लिए तैयार हूं इसके अंदर। गेट बैक टूगेदर, अपनी नफ्स की, अपने नफ्स की गलास्तों से आजाद हों, अपनी सेल्फ, अपने सेल्फ से आजाद हों, सेल्फ हार्नेस करें, अपने नफ्स को बिल्ड करें, माइंड को बिल्ड करें, टाइम मैनेजमेंट करें, स्लीप मैनेजमेंट करें, अपने अंदर डिसिप्लिन लेके आए, अपने आप को वो सबक सिखाएं जो सबसे मुश्किल है, मैं गलत हूं, मैंने अभी सब कुछ जाया कर दिया, अपनी बर्बादी, फ्यूचर की बर्बादी को आज काउंटर पार्ट करें, आज उसके ऊपर लिखें, आज मैंने जिंदगी में, मैं किसी को टेबल पे आइडिया तो बेचने की बात क्या है, शख्सियत ही बिल्ड नहीं हुई तो आवाज कैसे निकलेगी। मैं तो पब्लिक स्पीकिंग का पहला दर्स ही ये कहता हूं, वोकल बताता है इंसान के कि उसकी शख्सियत कैसी है, वोकल से पता चलता है कि इस आदमी का थोरैक्स कितना खुला हुआ है, इसके एसोफेगस में जंग कितनी है। जो इंट्रोवर्ट है उसकी आवाज ही नहीं निकलनी, और जो एक्सट्रोवर्ट है उसकी आवाज निकलेगी मगर मोटी नहीं होगी। ये तो जैसे नबस पकड़ के डॉक्टर बता देता है ना, एक पब्लिक स्पीकर आवाज सुन के बता देता है कि इसकी पर्सनैलिटी के अंदर क्या चल रहा होगा, इसके कल और शाम और आज और दिन के अंदर क्या फर्क है। यू नीड टू वर्क ऑन योर सेल्फ राइट नाउ। सिर्फ चार साल की थ्योरी पढ़ने के बाद अगर आपको लगता है आप कुछ बना लेंगे, ये नहीं हो सकता। आपने उस फील्ड के अंदर उस्ताद, उनकी सीरतें, लोगों के हालात, अल्लाह किस तरह इंसान के साथ चलता है, फील्ड कैसे रिस्पॉन्स करती है, कितने फेलियर्स हुए। भाईजान अगर आपकी नजर इसके ऊपर से हट गई तो ठीक है, फिर 20-25 हजार रुपए अगर अपने आप को डिफाइन करने के लिए 30-40 हजार खुश थे तो ठीक है, फिर जॉब कर लेना। पैशन नहीं होगा फिर, वो पैशन कभी भी नहीं बन सकता जब तक के मोहब्बत नहीं हो अपनी फील्ड के साथ, और मोहब्बत तब तक नहीं हो सकती जब तक के उसकी वैल्यू नहीं पता हो कि वो चीज क्या है, वो फील्ड क्या है, वो कर क्या सकती है, और वैल्यू तब तक डेवलप नहीं होगी जब तक के कॉन्टेम्पलेशन और तफक्कुर और उसका माइंड उसके ऊपर बार बार सोच के, जैसे बार बार सोच के, लैला तो काली थी तो जब पूछा मजनू से किसी ने, तुझे काली से प्यार हो गया, वो कहता है मजनू की आंख से देख तो तुझे पता चलेगा वो कितनी हसीन थी। लैला लैल से निकला है और काली थी मगर उसको अच्छी लगती थी। तो अपनी फील्ड की गलतियां निकालना बंद करो, अपनी फील्ड की इज्जत एहतराम करो और देखें फिर ये आपको रिस्पॉन्ड करेगी, एंड यू विल बी अ सिग्नेचर एंड अ मार्क इन योर फील्ड। लोग भी आपको याद रखेंगे, कायनात भी आपकी कॉन्ट्रीब्यूशन को याद रखेगी, हम भी आपके पीछे खड़े होकर नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला कि ये हमें भी कुछ देके गए और लोगों को भी कुछ देके गए। आई ओपन दिस इंटायर सेरेमनी, आई ओपन दिस इंटायर इवेंट विद गॉड्स ब्लेसिंग अपॉन यू। मे अल्लाह क्रिएट फ्यूचर लीडर्स ऑफ पाकिस्तान। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।